अगर आपके बर्ड्स यानी कि मुर्गा मुर्गी की टांगी इतनी कमज़ोर हो चुकी हुई कि उनसे उठा नहीं जाता, या फिर आपकी मुर्गियां कच्चे अंडे दे रही हैं, या फिर अंडे का जो छिलका है वो कमज़ोर होता है, या फिर अंडा साइज़ में छोटा है और अंडे की तादाद ना दिन ब दिन कम होती जा रही है, तो भाई इनके अंदर ना कैल्शियम की कमी आ चुकी हुई है। कैल्शियम की जो कमी है उसको किस तरह दूर किया जाए, उसी के मुतालिक आज की वीडियो है। वीडियो को आपने शुरू से लेके एंड तक लाजमी देखना ताकि आपको बता दिया जाए कि आप अपने बर्ड्स के अंदर इन मसाइल का हल किस तरह कर सकते हैं। चलें जी शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं हूं मोहम्मद कासम भट्टी। मेरे पीछे मेरा हलाल जू, तो हलाल जू के अंदर आज कौन सी इंफॉर्मेशन है, चलें जी शुरू करते हैं। भाई आपने घर के अंदर बर्ड्स रखे हुए हैं, या फिर मुर्गियां मुर्गी रखे हुए हैं, या फिर कोई और असील ब्रीड है, या फिर कोई फैंसी ब्रीड है, उनके ना टांगे उनकी टांगों का मसाइल आ रहा है, यानी कि टांगे कमज़ोर हो रही हैं और उनसे उठा नहीं जाता। या फिर अगर मुर्गियां आपकी अंडों पे हैं, या फिर आपके बर्ड्स अंडों पे हैं, तो भाई वो अंडे देते हैं लेकिन अंडे का साइज़ बहुत छोटा होता है, या फिर यूं कहें कि वो कच्चे अंडे दे देते हैं जो किसी काम के नहीं होते, ना हम खा सकते हैं ना हम उनको बेच सकते हैं। या फिर अगर वो अंडा देते हैं तो उनके अंडों का छिलका इतना कच्चा होता है कि भाई हाथ लगाने से लगता है कि अभी टूट जाएगा। तो भाई इस सूरत हाल में हम क्या करें? भाई इस सूरत हाल में आपने कैल्शियम पी सिरप इस्तेमाल करना है। कैल्शियम पी सिरप एक ऐसा सिरप है जो आपके बर्ड्स की, मुर्गा मुर्गियों की, या फिर कोई और फैंसी ब्रीड है, असील ब्रीड है, अगर उनको टांगों का, हड्डियों का मसला हो चुका हुआ है तो भाई उनको ये सिरप पिलाएं, तो ये मसले से उनको मुकम्मल तौर पर छुटकारा हासिल हो जाएगा। अगर मुर्गियां अंडों पे नहीं आ रही, पहले अंडे देती थी लेकिन अब उन्होंने अंडों का वक्फा किया और बहुत ज़्यादा वक्फा कर दिया, तो उनके अंदर भी कैल्शियम की कमी आ चुकी हुई है, उनको ये सिरप पिलाएं और दोबारा उनको अंडों पे लेके आएँ। अगर वो अंडे दे रही हैं तो वो भाई कच्चा अंडा फेंक देती हैं, छिलका इतना कमज़ोर होता है हाथ लगाने से टूट जाता है, या फिर साइज़ में उनका अंडा छोटा हो चुका हुआ है, तो भाई उनके अंदर कैल्शियम की कमी है। इस कमी को दूर करने के लिए आपने कैल्शियम पी सिरप उनको पिलाना है। तो भाई कैल्शियम पी सिरप का इस्तेमाल किस तरह करना है, इसके लिए भाई आपको मैं बता देता हूँ। कैल्शियम पी सिरप आपने 1 लीटर पानी लेना है, उसके अंदर 2 ml यानी कि 1 लीटर पानी होगा और 2 ml आपने सिरप बीच में डाल देना है और इसको अच्छे से मिक्स करना है, आपने पिला देना। अगर आपने 2 लीटर इस्तेमाल पानी करना है तो उसके अंदर आपने 4 यानी कि 4 ml सिरप आपने डाल देना है और बर्ड्स को, और ये मुर्गियाँ और मुर्गा जो होगा, जो भी ब्रीड आपकी होगी जिनके जिनके अंदर कैल्शियम कमी आ चुकी हुई है, उनको आपने पिला देना है। इसी तरीके से अगर आपने 3 लीटर पानी करना तो उसके अंदर आपने 6 ml सिरप डाल देना है। जिस तरह आप लीटर को बढ़ाते जाएंगे उसी तरीके से आपने ml को डबल डबल करते जाना है। तो भाई ये आपने पिलाना है। अब इनको आप जब आपने ये पानी देना है तो ये जो पानी के मकदार है ना, सॉरी पानी के देने का जो दौरानिया है ना, ये 7 दिन का हो। 7 दिन आपने लगातार उनको सुबह शाम यही पानी देना है और ये पिलाते रहना है। इसके अलावा आपने कोई और दूसरा पानी नहीं देना। जब 7 दिन गुजरेंगे आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। इसके बाद भाई उनके अंदर कैल्शियम की जो कमी है वो पूरी हो चुकी होगी, लेकिन उस पूरी होने वाली कैल्शियम का लेवल जो है बरकरार रखने के लिए आपने 7 दिनों के बाद हफ्ते में सिर्फ 1 दिन उनको ये सिरप पिलाया करना है। हफ्ते में आपने 1 दिन ये रूटीन बनानी है। हर हफ्ते आपने, यानी कि हफ्ते में 7 दिन होते हैं, तो आपने 6 दिन आम पानी और 7वें दिन आपने कैल्शियम वाला पानी पिला देना जिसके अंदर ये कैल्शियम पी सिरप मौजूद हो। तो ये तरीका आप अपनाएं। तरीका अपनाने के बाद अगर आपको रिजल्ट मिले, अच्छा मिले, तो भाई आपने कमेंट्स में मुझे बताना है कि मैंने जो आपको तरीकाकार बताया वो बहुत ही बेहतरीन है और इससे आपके बर्ड्स के अंदर जो हड्डी की कमज़ोरी है वो दूर हो गई है। अगर वो अंडों पे नहीं आ रहे तो वो अंडों पे आ चुकी हुई है। अगर वो अंडा कच्चा देते हैं तो अब वो अंडा पक्का देना शुरू हो गया है। अगर अंडे का छिलका कमज़ोर था, अब अंडे का छिलका बहुत मजबूत है और आगे से अंडे का साइज़ मज़ीद अपने लेवल पे आ चुका हुआ है, जो दिखने में लगता है कि वाकई एक अंडा है। तो भाई दोबारा रिपीट करूं, अगर आपके बर्ड्स के अंदर मुर्गा मुर्गी या कोई और ब्रीड हो, अगर उनके अंदर टांगों की कमज़ोरी आ चुकी हुई है, उनसे उठा नहीं जा रहा, अगर वो मुर्गियां अंडे देती हैं तो जो अंडों का साइज़ है वो छोटा हो चुका हुआ है और उन्होंने अंडे देने बंद कर दिए हुए हैं, या अंडों का छिलका कमज़ोर है, या फिर अंडा कच्चा दे रहे हैं, तो भाई इन सब का इलाज कैल्शियम पी सिरप है। इसका इस्तेमाल मैंने आपको बता दिया, इसी का इस्तेमाल करें और अपने बर्ड्स का सेहत जो है, जो अपने बर्ड्स की सेहत है, उसकी जो कैल्शियम का लेवल है वो बिल्कुल फिट रखें। तो भाई इसी के साथ मेरी आज की इन्फॉर्मेशन वीडियो खत्म होती है। एक नई इन्फॉर्मेशन वीडियो के साथ बहुत जल्द आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।